लो जी मेरे भाई मादिन का शौक करो भाई, ललसरी कबूतरी भाई। पहले तो आंखें देखो कबूतरी की भाई, फिर कलर देखो और कबूतरी देखो भाई, चेहरा देखो। ललसरी कबूतरी है भाई और बहुत तगड़ी कबूतरी है। और हमारे अंकुश भाई हैं, अंकुश बड़गुजर, हमारे बड़े भाई हैं भाई, बड़े कह लें छोटे कह लें, हमारे भाई हैं, उनके यहाँ की कबूतरी है, पक्का टोकन पड़ा हुआ है। ये देखो उनके नाम नंबर का फ़ोटो भी लगा रखी है अंकुश भाई ने तो अपने छल्लों पे। बहुत बढ़िया भाई। शौक हो तो भाई ऐसा हो कि मतलब हर तरीके से कंप्लीट करना है कबूतर को। मादिन देख लो भाई, गहरी आंखों में, चेहरे मोरेदार ललसरी कबूतरी। और फिलहाल तो मैंने लिया विशाल भाई से, अपने विशाल भाई हैं गाजियाबाद में, उनके यहाँ से पूरी मादिन है। अभी दिखाता हूँ इसकी बैठक। लो जी मेरे भाई मादिन देखो भाई, ये देखो भाई, इसे बोलते हैं मादिन। बिल्कुल छोटे से साइज़ की है, हथेली जितनी भाई, ललसरी कबूतरी है, एक नंबर की क्वालिटी में कबूतरी। देखो भाई, ये देखो हाथ में पकड़ के कबूतर थोड़ा सा बुरा मानता है ना, उसी तरीके से हो रही है कबूतरी। देख लो एक नंबर की क्वालिटी की ललसरी मद्रासन कबूतरी भाई, बहुत टॉप क्वालिटी की कबूतरी है। अंकुश भाई के यहाँ की कबूतरी है, अंकुश बड़गुजर भाई के यहाँ की। और फिलहाल ये कबूतरी है गाजियाबाद में, इनसे ले लिया हमने विशाल भाई से कबूतरी।